तो हेलो दोस्तों, मार्टेल मैकेनिकल यूट्यूब में आपका स्वागत है। तो गाइज, हमारी चैनल पे आप जो नए हो तो हमारी चैनल सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को टच कर दो, क्योंकि आने वाला वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिले। तो गाइज देखिए, ये है कैमशाफ्ट और रॉकर, हीरो होंडा स्प्लेंडर प्लस का कैमशाफ्ट और रॉकर है। तो गाइज देखिए, ये जो रॉकर है इसमें दिक्कत आई है, और दिक्कत कैसे आती है तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो सबसे पहले गाइज देखिए, ये उसकी कैम शाफ्ट है। तो गाइज देखिए, ये उसकी जो कैम शाफ्ट है वो पूरी तरह कट चुकी है, आप देख सकते हो। तो गाइज देखिए, एक कैम शाफ्ट को कट जाने का कारण यही है क्योंकि आपका जो ऑयल पंप है वो सही वर्क नहीं कर रहा, इसीलिए कट जाती है। और आपकी गाड़ी जो धुआं देती है, यानी कि ऑयल कम कर रही है, इसकी वजह से भी ये कैम शाफ्ट कट जाती है। तो गाइस देखिए, ये कैम शाफ्ट है और पूरी तरह कट चुकी है। तो गाइस देखिए, ये कैम शाफ्ट कट जाने के बाद आपकी गाड़ी है जो स्टार्ट नहीं होती, और उसका जो हेड में साउंड आता है कैम शाफ्ट और रॉकर का, और ज़्यादा साउंड आता है और गाड़ी पिकअप नहीं ले पाती, और ज़्यादा साउंड आता है। और देखिए, मैं आपको दिखाने वाला हूँ उसका रॉकर। तो गाइस देखिए, ये उसका जो रॉकर है, और रॉकर देख सकते हो पूरी तरह कट चुका है, इसीलिए इसमें साउंड आएगा। तो गाइस देखिए, जो ऑयल पंप है ख़राब हो जाने के बाद उसका जो ऑयल है वो हेड के ऊपर नहीं आता, इसीलिए ये रॉकर है वो पूरी तरह कट जाता है। तो आप देखिए, ऑयल की वजह से हो रहा है, और आपकी गाड़ी जो धुआं देती है यानी कि ऑयल कम कर रही है, उसकी वजह से भी ये रॉकर कट जाता है। तो कहीं देखिए, रॉकर कट जाने के बाद आपकी गाड़ी में साउंड आता है और हेड के विभाग में, और उसका जो टेपेट है, कई टेपेट का भी साउंड अलग की तरह आता है। और ये रॉकर और कैमशाफ्ट कट जाने के बाद ये भी उसका साउंड कुछ अलग तरीके से आता है। तो गाइस देखिए, ये उसकी जो टेपेट नट है वो, तो देखिए टेपेट नट तो एकदम सही है। तो गाइस देखिए, टेपेट नट का जो साउंड है वो टिक टिक जैसे आ रहा है, और कैमशाफ्ट रॉकर का कुछ अलग तरीके से आता है। तो देखिए, ये उसकी रॉकर पिने हैं। तो गाइस देखिए, रॉकर पिन को कुछ नहीं होता, और देखिए कहीं दिक्कत नहीं होती, वो तो सही है। तो गाइस देखिए, मैं उसकी जो कैमशाफ्ट लगाने वाला हूँ वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए, वो है उसकी यूबॉन कंपनी की कैमशाफ्ट है, आप देख सकते हो। मैं आपकी उसकी एमआरपी डेट सही इस वीडियो में आपको दिखा देता हूँ। तो गाइस देखिए, ये उसकी स्प्लेंडर प्लस की कैमशाफ्ट है। उसकी प्राइस, उसका का कौन सी डेट पे वो फिटिंग हुआ है वो भी सब कुछ इसमें दे दी गया है। तो गाइस देखिए, जो ये न्यू वाली कैमशाफ्ट है देखिए वो कैसी है, और जो पुरानी वाली कैमशाफ्ट है वो कैसी है देखिए। तो ये है उसकी न्यू यूबॉन कंपनी की कैमशाफ्ट है, आप देख सकते हैं। ये वाला भाग जो ओल्ड वाली है इसमें पूरी तरह कट चुका है। तो देखिए, ये उसकी न्यू कैमशाफ्ट जो मैं फिटिंग करने वाला हूँ। तो गाइस देखिए, कैमशाफ्ट कट जाने के बाद आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, और स्टार्ट तो होगी लेकिन इसमें ज़्यादा उसका जो हेड वाला विभाग है वहाँ में साउंड आएगा। तो गाइस देखिए, जो दो कैमशाफ्ट है, एक नई वाली और दूसरी जो पुरानी वाली, देखिए कितना डिफरेंट है, इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो देखिए, जो न्यू वाली है और पुरानी वाली, देखिए जो न्यू वाली है इस तरह उसकी कैमशाफ्ट होनी चाहिए, क्योंकि इस तरह कैमशाफ्ट नहीं होती तो आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, और रेस भी नहीं ले पाएगी, और ज़्यादा उसका हेड में साउंड आएगा। तो ये थी उसकी यूबॉन कंपनी की कैमशाफ्ट। उसके बाद गाइस देखिए, मैं आपको दिखाने वाला हूँ उसका रॉकर, और रॉकर भी कैसा आता है, रॉकर आर्म देखिए। तो ये स्प्लेंडर प्लस का रॉकर आर्म है, देखिए सेट। उसकी एमआरपी 210 रुपये उसकी एमआरपी है। उसकी मैन्युफैक्चर डेट भी दे दी गई है देखिए। तो गाइस देखिए, उसका रॉकर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो जो पुराना वाला रॉकर कैसा है और ये न्यू वाला रॉकर। तो गाइस देखिए, रॉकर कटने का कारण यही है, आपका जो ऑयल पंप है वो सही वर्क नहीं कर रहा। कहीं ख़राब हो जाने के बाद जो पूरा उसमें लुब्रिकेंट नहीं मिलता, इसीलिए ये रॉकर कट जाता है। तो गाइस देखिए, उसकी जो देखिए, ये उसकी जो
और टेपर वाला भाग है वो देखिए इस तरह होना चाहिए, और जो पुराना वाला है वो पूरी तरह कट चुका है, इसीलिए इसमें दिक्कत आती है। तो गाइस देखिए ये उसका रॉकर आर्म उसको बोलते हैं। और देखिए ये पुराना वाला रॉकर ये, और ये न्यू रॉकर आपके सामने मैं दिखा देता हूँ कितना डिफरेंट है, आपके सामने लाइव दिखा देता हूँ। देखिए ये जो दो रॉकर है पुराना वाला और एक ये न्यू रॉकर। तो गाइस देखिए इससे जो दिक्कत आए तो आपकी गाड़ी में ज़्यादा साउंड आएगा, तो गाइस आपको ये कैमशाफ्ट रॉकर आपको चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि आपने अगर ये रॉकर कैमशाफ्ट चेंज नहीं किया तो आपकी गाड़ी में जो हेड है इसमें रॉकर और कैमशाफ्ट का साउंड आएगा और आपको अच्छे से रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो गाइस हमारा वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना। ऐसे सारे टू व्हीलर के लगते रिलेटेड वीडियो हम बनाएंगे।